अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है ठीक होंगे। जी तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लौकी की सब्ज़ी की खीर बना सकते हैं। ये रेसिपी इंतहाई आसान और बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि मेरे चैनल की हर न्यू अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। सबसे पहले एक पतीले में 2 लीटर पानी लीजिए और इसमें 1 किलो चॉप्ड लौकी शामिल करें और इसे 25 से 30 मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पर उबाल लें। 25 से 30 मिनट उबल जाए तो चूल्हा बंद कर दें और जो पानी है वो इससे छान लें। पानी छान लेने के बाद इसमें तकरीबन 1 कप दूध शामिल कर दें और इसे अच्छी तरह ग्राइंड कर लें और साइड पे रख दें। एक पतीले में 4 कप पानी लीजिए और उसमें 1/3 कप साबूदाना डालकर 15 से 20 मिनट तक मीडियम हीट पर पकाएं, या फिर जब तक कि सारा साबूदाना जो है वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाए तो इसे साइड पे ठंडा होने के लिए रख दें। एक अलग पतीले में 2 लीटर दूध लीजिए। दूध में 1 कप चीनी और 2 हरी इलायची के दाने ऐड कर दें और इसे मीडियम फ्लेम पर गर्म कर दें और चमचा जो है वो लगातार चलाते रहना है। उसके बाद ग्राइंड की हुई लौकी थी वो शामिल कर दें और इसे लो फ्लेम पर तब तक पकाएं कि जब तक 1/3 जो खीर है वो इवापोरेट हो जाए और चमचा जो है वो चलाते रहना है लगातार। इसके बाद साबूदाना शामिल कर दें और लो फ्लेम पर तब तक पकाएं कि जब फर्दर 1/3 जो है वो इवापोरेट हो जाए। इसके बाद 2 टेबल स्पून किशमिश शामिल कर दें। अगर आप ये शामिल नहीं करना चाहते हैं या इसके अलावा कोई और ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं और फर्दर इसे इतना पकाएं कि अभी जो इसका वॉल्यूम है उसके हाफ ही रह जाए। जब ये हाफ इवापोरेट हो जाए फ्लेम जो है वो बंद कर दें और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। जी तो बहुत ही मज़ेदार और क्रीमी खीर तैयार है। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि मेरे चैनल की हर न्यू अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। मेरी नई आने वाली वीडियो तक मेरा इंतज़ार कीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।